In this video, we will discuss about cough in children, most common distressing factor for patient as well as parents. बच्चा जब खांसने लगता है तो पूरी फैमिली डिस्टर्ब होती है, खासकर जब रात होती है। इंडिया में प्री स्कूल एज में साल में 4 से 8 बार बच्चा URTI या LRTI से परेशान होता है। एवरी टाइम बेबी कफ्स देयर इज सम रीजन, जैसे नाक में कचरा जाने पर छींक आती है, वैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम में कुछ फॉरेन पार्टिकल, म्यूकस या इरिटेटिंग कुछ सब्सटेंस चला जाता है तो खांसी होती है। सो कफ इज़ प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स। आयुर्वेद में 13 आधारणीय वेगों का वर्णन किया है, लाइक कफिंग, स्नीजिंग, क्राइंग को सप्रेस न करने का आदेश है। कफ को अगर सप्रेस किया जाए तो रिकरेंट कफ होना, रेस्पिरेटरी सिस्टम के डिसीज़ होना या क्रोनिक डिसऑर्डर्स लाइक TB या COPD हो सकता है। लेकिन हमारे यहाँ पे देखें तो पेरेंट्स अपने बच्चों को कफ सिरप्स, कफ सप्रेसेंट्स, ब्रोंकोडायलेटर, इवन बच्चा छींक भी ले तो नेबुलाइजेशन तुरंत कर देते हैं। इसका हजार्डस इफेक्ट आगे जाके होता है। सो कम टू द पॉइंट, हाउ वी कफ. In brain, there are cough centers in medullary area. Whenever any foreign particle enters in our respiratory system, we take deep inspiration, tight closure of glottis, and then quick and forceful contraction of expiratory muscle takes place. After that, sudden glottis open with a blast of air expels foreign particle, mucus or any irritant substance from respiratory system. So, इससे हम देख सकते हैं कि कफ या खांसी हमारे शरीर के लिए कितनी महत्वपूर्ण है। अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम में अगर कुछ फॉरेन पार्टिकल है और हम खांस नहीं सकते तो बच्चों के लिए कितना हजार्डस हो सकता है। जब भी कफ का पेशेंट हमारे पास आता है तो इन डिटेल हिस्ट्री लेनी चाहिए, जैसे कफ प्रीडोमिनेंट सिम्टम है क्या, आस्क इन डिटेल्स कि पेरेंट्स को कफ को एक्सप्लेन करना है, कब से स्टार्ट हुआ है, सडनली स्टार्ट हुआ है या ग्रेजुअली इंक्रीज़ हुआ है, एग्रावेटिंग और रिलीविंग फैक्टर कौन से है, दिन में या रात में बढ़ता है, ड्राई कफ है या वेट कफ है, एक्सर्शन करने पर या खेलने पर बढ़ता है क्या, ब्रीथलेसनेस या सांस फूलती है क्या, उसकी भूख कैसी है, मलमूत्र प्रवृत्ति कैसी है, ये सब एक्सप्लेन करना चाहिए। उसके साथ एसोसिएटेड सिम्टम्स क्या है, फैमिली हिस्ट्री है क्या या पास्ट हिस्ट्री ऑफ सेम कंप्लेंट है, ये भी डिटेल में हमें पूछना चाहिए। रेस्पिरेटरी सिस्टम हम अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम और लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम ऐसे में डिवाइड कर सकते हैं। सो अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम में साइनस, नेजल कैविटी और फेरिंक्स आते हैं, तो लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम में लैरिंक्स, ट्रकिया, ब्रोंकाई, ब्रोंक्यूल्स, एल्वेलाई ये आते हैं। इस सब का इन्फेक्शन ही होता है कफ का कारण। सो नेचर एंड डिग्री ऑफ कफ डिसाइड इन्वॉल्वमेंट ऑफ पर्टिकुलर एरिया। जैसे हम देखते हैं कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन अगर होता है तो हम बार्किंग या लाउड या ड्राई कफ ज़्यादा होता है, वही लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में वेट कफ ज़्यादा होता है। अगर फेरिंग्स में इन्फेक्शन है अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में तो कंसिस्टेंट कफ रहता है, जैसे ऐसे, या उसको ही हम हैकिंग कफ बोलते हैं। लेकिन वही लैरिंग्स में या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के फर्स्ट पार्ट में अगर होता है, जिसको वॉइस बॉक्स भी हम बोलते हैं, उसमें बार्किंग कफ होता है जिसमें गला बैठ भी जाता है या होर्सनेस ऑफ वॉइस होता है, जैसे ऐसे इस टाइप से खांसी आती है। पोस्ट नेजल ड्रिप अगर होती है तो नाइट टाइम कफ एग्रेवेट होता है। लैरिंजाइटिस और फेरिंजाइटिस में सीवियर कफ होता है लेकिन चेस्ट साइन कुछ भी नहीं होते। वही इन निमोनिया जब भी फीवर और कोल्ड कम हो जाता है, कफ बढ़ता है और वो बहुत दिन तक चलता है। वेट कफ में, लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में वेट कफ ज़्यादा होता है। छोटे बच्चे होते हैं वो इफ़ेक्टिवली कफिंग नहीं कर सकते बिकॉज कफ रिसेप्टर उनमें कम होते हैं, बड़ों जैसा वो स्पीट नहीं कर सकते, सो दे सॉलो इट और बहुत बार वो खांस के उल्टी कर देते हैं क्योंकि वो प्रेशर जनरेट, कफिंग के लिए प्रेशर जनरेट नहीं कर पाते। सो इन इन्फेंसी छोटे बच्चों में कफ को सीरियसली ट्रीट करना चाहिए। हम इस स्लाइड में देखते हैं कि कफ रिसेप्टर्स आर डेंसिटी इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कफ इंटेंसिटी। जैसे ही हम अपर रेस्पिरेटरी से लोअर रेस्पिरेटरी में जाते हैं वैसे कफ की इंटेंसिटी कम होती है। सो हम लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के 2 पार्ट में अगेन डिवाइड करते हैं, अपर लार्जर रेस्पिरेटरी और लोअर स्मॉलर। सो अपर रेस्पिरेटरी जैसे लैरिंग्स, ट्रकिया और ब्रोंकस में जब कफ फॉरेन पार्टिकल्स होते हैं तो कफिंग ज़्यादा होती है
ब्रीथलेसनेस कम होता है। जैसे हम नीचे आते हैं, जैसे कि ब्रोंकाई, ब्रोंक्यूल्स और एल्वियोलाई में, वैसे वैसे ब्रीथलेसनेस ज़्यादा होता है और कफ कम होता है। सो फ्रॉम दिस वी कैन conclude that more the child cough, no need of x-ray, but child is breathless, then definitely go for x-ray test. No fever, no antibiotic. कफ है और बुखार नहीं है तो एंटीबायोटिक से जल्दी रिकवर हो जाएगा, ऐसा मानना ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है। नेक्स्ट वीडियो में हम क्लिनिकल अप्रोच टुवर्ड्स द कफ देखेंगे। थैंक यू।